Welcome back, guys. So today we are going to see resistance welding और लास्ट लेक्चर्स में हम ऑलरेडी आर्क वेल्डिंग को कंप्लीट कर चुके हैं और उस पर काफ़ी सारे न्यूमेरिकल्स भी हमने देखे और हम इन बिटवीन एक प्रैक्टिस सेशन भी रखेंगे जिसपे काफ़ी सारे क्वेश्चंस हम और डिस्कस करेंगे जो टाइप्स बची हुई है और अभी इन बिटवीन भी हम न्यूमेरिकल्स करते ही रहेंगे। तो आज हम रेजिस्टेंस वेल्डिंग देखने जा रहे हैं और रेजिस्टेंस वेल्डिंग की अगर मैं बात करूं तो आर्क वेल्डिंग हम ऑलरेडी जो पढ़ चुके हो उसके लिए मैंने बोला था इट वाज अ हाई वोल्टेज लो करंट वेल्डिंग। मैंने आपको पहले ही कहा था जब मैं हाई वोल्टेज और लो करंट की बात कर रहा हूं तो आपको कंपैरिजन वोल्टेज और करंट का एक ही वेल्डिंग के लिए नहीं करना है। अगर दो डिफरेंट वेल्डिंग प्रोसेस है तो उन दोनों के वोल्टेज और उन दोनों की करंट का कंपैरिजन चल रहा है। तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग के लिए कहा जाता है इट इज अ लो वोल्टेज हाई करंट वेल्डिंग। तो अगर मैं इसको लो वोल्टेज हाई करंट वेल्डिंग बोल रहा हूं तो माय डियर मैं आपको इतना बताना चाहूंगा कि रेजिस्टेंस वेल्डिंग में जो करंट के मैग्नीट्यूड्स होते हैं वो जनरली मोर देन 10,000 एम्पियर्स होते हैं, 10,000 एम्पियर से ज्यादा। और इवन कई बार गेट में इस तरह के क्वेश्चंस भी आए हैं कि इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग व्हिच इज द करेक्ट वैल्यू फॉर द करंट सेटिंग्स। एंड माय डियर चार ऑप्शन में आपको एक ही ऑप्शन ऐसा मिलेगा जो 10,000 या 10,000 से बड़ा होगा। सो माय डियर रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंदर जो करंट के मैग्नीट्यूड होता है वो 10,000 एम्पियर से जनरली ज्यादा होते हैं। एंड माय डियर अब अगर हम बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की तो ये लगभग स्पॉट वेल्डिंग, प्रोजेक्शन वेल्डिंग, सीम वेल्डिंग, फ्लैश बट हाई फ्रीक्वेंसी रेजिस्टेंस एंड इंडक्शन वेल्डिंग, these all comes under the resistance welding, and in all those welding processes current settings current are going to be very high. So resistance welding के लिए कहा जाता है high current low voltage. So my dear they are high current low voltage welding, low voltage weldings. एंड माय डियर अगर हम बात करें इसके अंदर जो सबसे पहला वेल्डिंग प्रोसेस हम डिस्कस करेंगे वो स्पॉट वेल्डिंग का है। और स्पॉट वेल्डिंग एक डिसकंटिन्यूअस टाइप ऑफ वेल्डिंग है। अगर हम रेजिस्टेंस वेल्डिंग की बात करें अब तक आपने देखा होगा सारी की सारी जो भी हमने आर्क वेल्डिंग के प्रोसेसेस पढ़े थे उन सभी प्रोसेसेस के अंदर हम जो वेल्ड परफॉर्म कर रहे थे, आप जानते हो दो तरह के जॉइंट्स जनरली होते हैं, आप मशीन डिजाइन में सब चीज हम देखते भी हैं। एक होता है लैप जॉइंट, एक होता है बट जॉइंट। सो माय डियर वन इज लैप अदर इज बट। So lap joint means when two things overlaps like this. Such kind of joints are known as lap joints. Okay, and my dear at the same time such kind of joints are known as butt joints, जिसकी हम बात करते हैं। मतलब अब तक हमने जितने भी आर्क वेल्डिंग प्रोसेस पढ़े सब में जो ज्वाइंट बन रहे थे वो बट ज्वाइंट्स इन जनरल। और अब माय डियर अगर हम स्पॉट वेल्डिंग की बात कर रहे हैं रेजिस्टेंस वेल्डिंग में तो हम लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन की बात करें जिनमें हम दो प्लेट्स को इस तरीके से जोड़ने वाले हैं। So this is a lap joint configuration first of all. Second, spot welding is a resistance type, resistance welding की एक टाइप है इसलिए यहाँ पर हाई करंट और लो वोल्टेज रहेगा। और तीसरी बात ये डिसकंटिन्यूअस वेल्डिंग प्रोसेस है, इट इज नॉट ए कॉन्टिन्यूअस वेल्डिंग प्रोसेस। चौथी बात बहुत ही साउंड क्वालिटी वेल्ड यहाँ पर बनते हैं और ऑटोमोबाइल सेक्टर में स्पॉट वेल्डिंग का भरपूर यूज किया जाता है। अब माय डियर अगर हम बात करें स्पॉट वेल्डिंग के प्रिंसिपल की किस तरीके से काम होता है तो प्रिंसिपल तो ये है कि जैसे अगर हम हीट जनरेशन की बात करें तो हम ऑलरेडी देखते हैं इट इज आई स्क्वायर आर टी। तो आप जानते हो कि ये हीट जनरेशन जो आई स्क्वायर आर टी होता है तो होता ये है कि हम दो प्लेट्स इन दोनों को वेल्ड करना है। लेफ्ट हैंड कॉन्फ़िगरेशन की बात करो तो इन दो प्लेट्स को ऐसे रख लेंगे एक दूसरे के ऊपर। अगर मान लेते हैं मेटल्स की प्लेट है इन दोनों को ऐसे रखेंगे और ऊपर और नीचे दोनों कॉपर के इलेक्ट्रोड है। मैं आपको एक बात बता दूं, मैं भले ही बोल रहा हूँ कॉपर इलेक्ट्रोड, इन इलेक्ट्रोड्स में कॉपर की जगह कभी कभी कॉपर टंगस्टन के एलॉयज को भी हम यूज करते हैं। और रीजन ये है कि हमारी इच्छा होती है कि जो इलेक्ट्रोड है ये स्ट्रेंथ तो अच्छी हो, इनमें कंडक्टिविटी भी अच्छी होनी चाहिए और साथ ही का मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर भी ज्यादा होना चाहिए। तो इसलिए कभी कभी कॉपर की जगह कॉपर और टंगस्टन के एलॉयज भी यूज किए जाते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रोड्स हैं इनको इन दो प्लेट्स को ऐसे रख के दो इलेक्ट्रोड्स से इनको ऐसे स्क्वीज किया जाता है। आई एम शोइंग यू वन इलेक्ट्रोड इज लाइक दिस, अदर इज लाइक दिस, और इन दो में से एक फिक्स होता है और एक मूविंग। और ऐसे दो इलेक्ट्रोड्स के थ्रू हम इसको जब स्क्वीज करते हैं मतलब प्रेस करते हैं इस तरीके से, सो माय डियर एट दैट इंस्टेंट कुछ पेनिट्रेशन हो जाता है इलेक्ट्रोड्स का प्लेट्स के अंदर, तो इसको हम बोलते हैं बेसिकली माय डियर पेनिट्रेशन। सो इट इज नोन एज पेनिट्रेशन। So this is known as penetration. So my dear दोनों ही प्लेट्स में आपको पेनिट्रेशन दिख रहा है। अब ये जब पेनिट्रेशन होता है इस फर्स्ट इनिशियल फेज को स्क्वीज टाइम कहा जाता है। इतनी देर के लिए हम दोनों प्लेट्स को ऐसे रख करके स्क्वीज करते हैं। दिस इज माय डियर नोन एज स्क्वीज टाइम। और इस स्क्वीज टाइम के बाद अगर हम बात करें जब स्क्वीज हो जाता है
उसके बाद हम यहाँ पर एक बहुत ही हाई वैल्यू ऑफ करंट को पास करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया इट इज अ हाई करंट लो वोल्टेज प्रोसेस, और ये 10,000 एम्पियर से ज्यादा, कभी कभी 35,000 एम्पियर तक भी जाते हैं, और फ्लैश बट वेल्डिंग के अंदर तो हम 1,00,000 एम्पियर तक भी जाएंगे। सो माय डियर सच अ वेरी हाई लार्ज वैल्यू करंट इज पास्ड, बट माय डियर एट द सेम टाइम आप जानते हो कि हीट का जो जनरेशन है वाई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो जितना ज्यादा करंट है उतनी ज्यादा हीट का जनरेशन होना है, तो आप समझ ही सकते हैं। तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि हीट जनरेशन बहुत ज्यादा हो सकता है आई स्क्वायर के कारण, तो टाइम ऑफ वेल्डिंग बहुत अच्छे से कंट्रोल किया जाता है। जनरली मिली सेकेंड्स पॉइंट में होता है या फिर सेकंड्स में, जैसे 0.1 सेकंड, 0.01 सेकंड या माइक्रो सेकंड्स, मिली सेकंड्स। तो जो टाइम ड्यूरेशन है जिसके लिए हीट का जनरेशन होता है उसको बहुत ही कम रखा जाता है माय डियर, इसको बहुत अच्छे से कंट्रोल किया जाता है। एंड जब ऐसा होता है तो आप जानते हो यहाँ ये इलेक्ट्रोड है, ये प्लेट है, ये प्लेट है और ये इलेक्ट्रोड है। तो यहाँ पे अगर हम चार बेसिकली सरफेस या चार रेजिस्टेंसेस की बात करें, तो पहला रेजिस्टेंस है कॉपर के कंडक्टर का रेजिस्टेंस, और कॉपर और वर्कपीस की पहली प्लेट जहां पे मिल रही होगी वहां पे एक सेकंड इंटर, जो कि जिसको मैं इंटरफेस नंबर 1 बोल रहा हूँ, ये यहाँ का रेजिस्टेंस मैं R2 बोल रहा हूँ। जहां दो स्टील की प्लेट्स आपस में मिल रही होंगी, जैसे मैं अगर इसको मार्क कर दूं तो ये मेरा R1 होगा, और ये जो सरफेस का रेजिस्टेंस है इसको मैं R2 बोल रहा हूँ। फिर इस प्लेट का रेजिस्टेंस को R3 बोल रहा हूँ, और ये जो दूसरा एक और इंटरफेस है इसका रेजिस्टेंस मैं R4 बोल रहा हूँ। ऑब्वियस सी बात है, एक बार फिर रिपीट हो जाएगा, R1, R2, R3, R4, फिर R3, R2 और R1। तो R1 is the resistance of copper electrode, R2 is the resistance of interface 1। इंटरफेस 1 किस किस के बीच में है? ये कॉपर इलेक्ट्रोड और स्टील प्लेट के बीच में है। So my dear, this is one. Resistance of steel plate is R3 and R4 is the resistance of interface 2, और जो interface 2 है ये स्टील प्लेट और स्टील प्लेट के बीच में है। अब माय डियर, जैसा कि मैंने आपसे बताया कि हीट जनरेशन जो हो रहा है, क्योंकि आई स्क्वायर आर टी है तो करंट पूरे में सेम ही पास करेगा, तो इन चारों रेजिस्टेंस को इस तरीके से रखा जाता है कि जो ये R4 वाला है, ये R4 वाला रेजिस्टेंस जो कि दोनों स्टील प्लेट्स के बीच में है, ये बहुत ही ज्यादा होता है बाकी की रिस्पेक्ट में। कॉपर कंडक्टर होने के कारण उसका रेजिस्टेंस कम है, इसको लिया ही इसलिए जाता है कि अच्छा कंडक्टर है, तो यहाँ का रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। एंड माय डियर, जब कॉपर कंडक्टर और स्टील प्लेट जब मिलते हैं तो उनके बीच के इंटरफेस का भी रेजिस्टेंस कम होता है, और जो दो स्टील प्लेट्स हैं उनके बीच का जो रेजिस्टेंस होता है दैट इज जनरली हाई, बिकॉज जब कॉपर इलेक्ट्रोड पेनिट्रेट करेगा प्लेट के अंदर तो ऑब्वियस सी बात है उसमें उतना जो रेजिस्टेंस है वो नहीं आएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस हियर कम्स बिकॉज ऑफ सरफेस रफनेस। तो आप जानते हो कि क्योंकि कॉपर इलेक्ट्रोड की सरफेस फिनिश भी जनरली अच्छी ली जाती है, तो यहाँ का जो रेजिस्टेंस होगा और यहाँ का जो रेजिस्टेंस होगा इन सरफेसेस का वो कम होगा rather than this, और स्टील की कंडक्टिविटी ऑब्वियसली ज्यादा होती है। तो ये जो R4 को हमने इंडिकेट किया बेसिकली, जैसे जो स्टील प्लेट है ये दिखने में भले ही ऐसे दिखा रहे हो एक स्टील प्लेट और दूसरी को ऐसे दिखा रहे हो, बट अदरवाइज देयर आर सम रफनेसेस, एंड बिकॉज ऑफ दैट द रेजिस्टेंस एट दिस इंटरफेस R2, जिसको सॉरी R4 जो मैं बता रहा हूँ, रेजिस्टेंस ऑफ इंटरफेस 2 जिसको मैं R4 से दिखा रहा हूँ, ये जनरली बहुत ज्यादा हो जाता है। और इस R4 के ज्यादा होने के कारण जो हीट का जनरेशन होता है वो भी सबसे ज्यादा इसी स्पॉट पे होता है। इसीलिए माय डियर यहाँ से प्लेट्स पिघलना शुरू होती है, और यहाँ से जब ये प्लेट्स पिघलना शुरू होगी ये एक्सटेंड होता है अप टू इन इलेक्ट्रोड्स तक, और जो पिछली बार वेल्ड पूल सॉलिडिफाई होकर वेल्ड बीड बना करता था, इस बार ये जो प्लेट्स मेल्ट होंगी बिकॉज ऑफ दिस करंट, क्योंकि यहाँ से ऐसे करंट पास कर रहा है और यहाँ पर रेजिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से ज्यादा हीट है, तो यहाँ से पिघलना शुरू होती है और पिघलते पिघलते इलेक्ट्रोड्स तक जाती है, और जब ये सॉलिडिफाई हो जाती है तो माय डियर इसको वेल्ड नगेट का नाम दिया जाता है। तो वेल्ड नगेट रेजिस्टेंस वेल्डिंग में वही है जो वेल्ड बीड आर्क वेल्डिंग में हुआ करता था। माय डियर, वैसे तो ये जो वेल्ड नगेट है इसकी शेप साइज जो शेप है कुछ भी हो सकता है, ये स्फेरिकल हो सकता है, सिलेंड्रिकल हो सकता है, और कुछ और भी हो सकता है। पर जैसा मैंने आपसे कहा कि हम जब स्टडी करते हैं तो हम कुछ एजम्पशंस को अपने साथ लेके चलते हैं, तो हमारी कैलकुलेशंस थोड़ी सी नॉमिनल रहे, आसान रहे, उसके लिए हमारा ये एजम्पशन होता है कि जनरली जो ये नगेट है वो या तो सिलेंड्रिकल होगा और या तो स्फेरिकल होगा। और इन दो शेप्स में भी अगर मैं बात करूं माय डियर, तो हमारी जो एजम्पशन है अगर कुछ मेंशन नहीं है तो जनरली हम सिलेंड्रिकल मान के चलते हैं, बट दिए हुए डेटा से आप डिसाइड कर पाएंगे आपको सिलेंड्रिकल लेना है या स्फेरिकल। अगर वो रेडियस या डायमीटर ही मेंशन कर रहा है तो इट मींस स्फेरिकल, अगर वो रेडियस डायमीटर और हाइट दोनों दे रहा है तो इट मींस इट इज गोइंग टू बी सिलेंड्रिकल। अदरवाइज इन एग्जामिनेशन एग्जामिनर स्पेसिफाइज दैट द नगेट इज सिलेंड्रिकल और नगेट इज
spherical. So that is always given. So my dear, this is the case. अगर हम बात कर रहे हैं तो जैसे ये दो प्लेट्स है सिलेंड्रिकल, मैंने आपको दिखा दिया कैसे। अब स्फेरिकल में जैसे यहाँ पे आपको पता लगा प्लेट ने पिघलना शुरू किया, तो इस तरीके से ये जो वेल्ड नगेट है बढ़ता चला जाता है। और कल को अगर आप ये मान लें कि पेनिट्रेशन ना के बराबर है, तो दोनों प्लेट्स की कंप्लीट थिकनेस तक ये वेल्ड नगेट जा सकता है। ये है स्फेरिकल नगेट। और मैं आपको एक और बात यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, इसको हम फ्यूजन जोन भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ मेल्टिंग हो रही है इसलिए इसको फ्यूजन जोन भी बोला जाता है। सो माय डियर, दिस पार्ट इज आल्सो नोन एज फ्यूजन जोन। सो जैसा कि मैंने आपसे बोला, ये जो स्पॉट वेल्डिंग चल रही है, जरूरी होता ये है कि ये दो प्लेट्स ऐसे ली आपने और इन दो प्लेट्स पे वेल्ड करना है। इलेक्ट्रोड आए, एक फिक्स इलेक्ट्रोड था, एक मूविंग इलेक्ट्रोड, इसने इसको ऐसे प्रेस किया, थोड़ी देर के लिए प्रेस करके फिर प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया गया, इसको स्क्वीज टाइम बोलते हैं। फिर कांस्टेंट प्रेशर रखते हुए इसके अंदर से करंट पास किया जाता है, जिसको वेल्ड टाइम बोलते हैं। ये बहुत छोटी सी साइकिल होती है, क्योंकि टी अगर ज्यादा रखा तो हीट जनरेशन ज्यादा हो जाएगा और प्लेट्स तक पिघल सकती है। और माय डियर, जब 10,000 एम्पियर की करंट या फिर उससे ज्यादा की करंट जा रहे हैं और टाइम अगर ज्यादा हो गया, तो फिर प्लेट्स मेल्ट क्या वेपोराइज भी हो सकती हैं। अगर बहुत हाई टेम्परेचर रीच करता है और आप बहुत हाई करंट पे काम करते हो बहुत ज्यादा समय के लिए, तो इसलिए टाइम बहुत ही क्रिटिकल होता है। वेल्ड टाइम की एक बहुत छोटी सी साइकिल होती है, जो कि मशीन में टाइमर एडजस्ट करके हम एडजस्ट जनरली कर पाते हैं कि कितने सेकंड के लिए, कितने माइक्रो या मिली सेकंड्स के लिए हमें उस करंट को पास करना है। एंड माय डियर, दिस इज द केस आफ्टर वेल्ड टाइम। उसके बाद हम प्रेशर को थोड़ी देर मेंटेन रखते हैं, जिसको होल्ड टाइम कहा जाता है, ताकि जो ये मेल्टिंग हुई है वो मेल्टिंग होने के बाद जो बना है मोल्टन मेटल वो फिर से सॉलिडिफाई हो जाए, और सॉलिडिफिकेशन होने तक हम इसको होल्ड करते हैं। एंड माय डियर, जैसे ही हम होल्ड टाइम कंप्लीट होता है, वो सॉलिडिफिकेशन हो जाता है वेल्ड नगेट का, फिर हम इसको रिलीव कर देते हैं और ये हमारा वेल्ड कंप्लीट हो जाता है। और उसके बाद अगर हमें ऐसा ही स्पॉट कहीं और भी दोनों प्लेट्स के बीच में देना है, तो हम इस वेल्डिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं उन प्लेट्स की लोकेशन को चेंज करके। जैसे जैसे आपने एक स्पॉट दिया, उसके बाद इन प्लेट्स की लोकेशन को चेंज करके एक दूसरा स्पॉट दिया जा सकता है। तो बेसिकली ये जो साइकिल कंप्लीट मैंने आपको बताई, इसके लिए प्रेशर और करंट के इस तरीके के कर्व्स आते हैं। सबसे पहले स्क्वीज टाइम है, जब दोनों प्लेट्स को स्क्वीज किया जाता है, प्रेशर 0 से मैक्सिमम रीच करता है। उसके बाद फिर कांस्टेंट प्रेशर पर कुछ करंट पास किया जाता है, जिसको वेल्ड टाइम बोलते हैं। फिर उसके बाद प्रेशर को मेंटेन रखते हुए इसको सॉलिडिफिकेशन होने दिया जाता है, जिसको हम होल्ड टाइम बोलते हैं। और उसके बाद फिर प्रेशर धीरे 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 रिलीव कर देते हैं, और वेल्डिंग कंप्लीट होने के बाद दोनों प्लेट्स को रिलीव करके छोड़ दिया जाता है। इसको रिलीफ टाइम कहा जाता है। सो माय डियर, ये 4 टाइम है, स्क्वीज टाइम, वेल्ड टाइम, होल्ड टाइम और रिलीफ टाइम। तो ये यहाँ पर करंट पास करता है सिर्फ इस समय के लिए, बाकी थ्रू आउट इन 3 जगह पर कोई करंट पास नहीं करता, और ये समय बहुत कम होता है। और ये 4 जो है आपको दिख रही है स्टेजेस, इसमें पहले प्रेशर बढ़ा, फिर कांस्टेंट रहा और फिर कम हुआ। तो दीज आर जनरली प्रेशर एंड करंट कर्व्स ओवर दिस स्पॉट वेल्डिंग, रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग। ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर ये बहुत ज्यादा यूज होती है और बहुत ही अच्छे वेल्ड्स इससे ऑब्टेन होते हैं। साउंड क्वालिटी, इसलिए ऑटोमोबाइल सेक्टर में इसको यूज किया जाता है। डिसकंटिन्यूअस टाइप ऑफ वेल्डिंग है, क्योंकि 2 प्लेट्स ली, स्क्वीज किया, करंट पास किया, वेल्ड हुआ, सॉलिडिफाई हुआ और फिर छोड़ दिया, फिर दूसरी पोजीशन पे ले आए दूसरा स्पॉट। तो एक एक स्पॉट करके आप स्पॉट कर सकते हो, और इसलिए इसको स्पॉट वेल्डिंग भी कहा जाता है। और एक डिसकंटिन्यूअस टाइप की वेल्डिंग है। एक बात मैं आपको बता दूं कि R4 रेजिस्टेंस को इन तीनों रेजिस्टेंस, या बल्कि मैं बोलूंगा असली में तो इन तीनों के जो इक्विवेलेंट है उससे भी R4 ज्यादा होता है। R4 इज द हाईएस्ट रेजिस्टेंस, बिकॉज ज्यादा होगा तभी यहाँ पर ज्यादा हीट का जनरेशन होगा और वेल्डिंग यहाँ होगी। कहीं और रेजिस्टेंस ज्यादा हो गया तो कहीं और हीट ज्यादा होने की वजह से कहीं और से मेल्टिंग हो सकती है। तो हम चाहते हैं कि मेल्टिंग यहीं से हो, फ्यूजन जोन यहीं बने, चाहे वो सिलेंड्रिकल या स्फेरिकल कैसा भी बन सकता है। इस वेल्डिंग के अंदर माय डियर कोई इलेक्ट्रोड हम यूज नहीं कर रहे, और जनरली इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हैं या नहीं उसके हिसाब से भी वेल्डिंग को क्लासिफाई करते हैं। तो जहां पे हम इलेक्ट्रोड को यूज नहीं करते उसको ऑटोजीनियस वेल्डिंग कहा जाता है। जहां हम इलेक्ट्रोड यूज करते हैं और इलेक्ट्रोड का मटेरियल वही होता है जो पेरेंट मेटल है, उसको हम होमोजीनियस जनरली कहते हैं। और अगर हम इलेक्ट्रोड यूज करते हैं पर उसका मटेरियल पेरेंट मेटल से अलग होता है, पेरेंट मेटल मतलब प्लेट का मटेरियल, तो उसको हेटेरोजीनियस वेल्ड कहा जाता है। सो माय डियर, इस तरीके से भी हम वेल्डिंग को क्लासिफाई कर सकते हैं, लाइक ऑटोजीनियस, होमोजीनियस एंड हेटेरोजीनियस। सो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में, स्पॉट वेल्डिंग में हमने कोई इलेक्ट्रोड को यूज नहीं किया, और क्योंकि ये एक वेल्ड जो बन रहा है वो वैसे भी मैंने आपसे पहले बताया
कि दिस इज द काइंड ऑफ लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन। अब तक आपने जितने भी वेल्डिंग प्रोसेस देखे उन सब में बट जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन बन रही थी, जबकि यहाँ पर बन रही है माय डियर लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन। सो अभी इसके आगे हम थोड़ा सा और डिस्कशन देखते हैं कि और क्या क्या स्पॉट वेल्डिंग के बारे में हो सकता है। फिर हम प्रोजेक्शन वेल्डिंग के बारे में कुछ देखेंगे, फिर इस तरीके से एक एक करके सारी वेल्डिंग प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे और इन बिटवीन हम कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखते रहेंगे, सो दैट एक अच्छा कॉम्बिनेशन थ्योरी और न्यूमेरिकल का चलता रहे। ओके, सो लेट अस सी फर्दर। वेलकम बैक गाइस। सो टुडे वी आर गोइंग टू सी रेजिस्टेंस वेल्डिंग और लास्ट लेक्चर्स में हम ऑलरेडी आर्क वेल्डिंग को कंप्लीट कर चुके हैं और उस पर काफी सारे न्यूमेरिकल्स भी हमने देखे और हम इन बिटवीन एक प्रैक्टिस सेशन भी रखेंगे जिसपे काफी सारे क्वेश्चंस हम और डिस्कस करेंगे, जो टाइप्स बची हुई है और अभी इन बिटवीन भी हम न्यूमेरिकल्स करते ही रहेंगे। तो आज हम रेजिस्टेंस वेल्डिंग देखने जा रहे हैं और रेजिस्टेंस वेल्डिंग की अगर मैं बात करूं तो आर्क वेल्डिंग हम ऑलरेडी जो पढ़ चुके हो उसके लिए मैंने बोला था इट वाज अ हाई वोल्टेज लो करंट वेल्डिंग। मैंने आपको पहले ही कहा था जब मैं हाई वोल्टेज और लो करंट की बात कर रहा हूं तो आपको कंपैरिजन वोल्टेज और करंट का एक ही वेल्डिंग के लिए नहीं करना है। अगर दो डिफरेंट वेल्डिंग प्रोसेस है तो उन दोनों के वोल्टेज और उन दोनों के करंट का कंपैरिजन चल रहा है। तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग के लिए कहा जाता है इट इज अ लो वोल्टेज हाई करंट वेल्डिंग। तो अगर मैं इसको लो वोल्टेज हाई करंट वेल्डिंग बोल रहा हूं तो माय डियर मैं आपको इतना बताना चाहूंगा कि रेजिस्टेंस वेल्डिंग में जो करंट के मैग्नीट्यूड्स होते हैं वो जनरली मोर देन 10,000 एम्पियर्स होते हैं, 10,000 एम्पियर से ज्यादा। और इवन कई बार गेट में इस तरह के क्वेश्चंस भी आए हैं कि इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग व्हिच इज द करेक्ट वैल्यू फॉर द करंट सेटिंग्स। एंड माय डियर चार ऑप्शन में आपको एक ही ऑप्शन ऐसा मिलेगा जो 10,000 या 10,000 से बड़ा होगा। सो माय डियर रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंदर जो करंट के मैग्नीट्यूड होता है वो 10,000 एम्पियर से जनरली ज्यादा होते हैं। एंड माय डियर अब अगर हम बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की तो ये लगभग स्पॉट वेल्डिंग, प्रोजेक्शन वेल्डिंग, सीम वेल्डिंग, फ्लैश बट हाई फ्रीक्वेंसी रेजिस्टेंस एंड इंडक्शन वेल्डिंग, these all comes under the resistance welding and in all those welding processes current settings current are going to be very high. So resistance welding के लिए कहा जाता है high current low voltage. So my dear they are high current low voltage welding, low voltage weldings. एंड माय डियर अगर हम बात करें इसके अंदर जो सबसे पहला वेल्डिंग प्रोसेस हम डिस्कस करेंगे वो स्पॉट वेल्डिंग का है और स्पॉट वेल्डिंग एक डिसकंटीन्यूअस टाइप ऑफ वेल्डिंग है। अगर हम रेजिस्टेंस वेल्डिंग की बात करें अब तक आपने देखा होगा सारी की सारी जो भी हमने आर्क वेल्डिंग के प्रोसेसेस पढ़े थे उन सभी प्रोसेसेस के अंदर हम जो वेल्ड परफॉर्म कर रहे थे, आप जानते हो दो तरह के जॉइंट्स जनरली होते हैं, आप मशीन डिजाइन में सब चीज हम देखते भी हैं, एक होता है लैप जॉइंट, एक होता है बट जॉइंट। सो माय डियर वन इज लैप अदर इज बट। So lap joint means when two things overlaps like this. Such kind of joints are known as lap joints. Okay. And my dear, at the same time, such kind of joints are known as butt joints. जिसकी हम बात करते हैं, मतलब अब तक हमने जितने भी आर्क वेल्डिंग प्रोसेस पढ़े सब में जो जॉइंट बन रहे थे वो बट जॉइंट्स थे इन जनरल। और अब my dear अगर हम स्पॉट वेल्डिंग की बात कर रहे हैं रेजिस्टेंस वेल्डिंग में तो हम लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन की बात करें जिनमें हम दो प्लेट्स को इस तरीके से जोड़ने वाले हैं। So this is a lap joint configuration first of all. Second, spot welding is a resistance type, resistance welding की एक टाइप है, इसलिए यहाँ पर हाई करंट और लो वोल्टेज रहेगा। और तीसरी बात ये डिसकंटीन्यूअस वेल्डिंग प्रोसेस है, इट इज नॉट ए कॉन्टिन्यूअस वेल्डिंग प्रोसेस। चौथी बात बहुत ही साउंड क्वालिटी वेल्ड यहाँ पर बनते हैं और ऑटोमोबाइल सेक्टर में स्पॉट वेल्डिंग का भरपूर यूज किया जाता है। अब माय डियर अगर हम बात करें स्पॉट वेल्डिंग के प्रिंसिपल की किस तरीके से काम होता है, तो प्रिंसिपल तो ये है कि जैसे अगर हम हीट जनरेशन की बात करें तो हम ऑलरेडी देखते हैं इट इज आई स्क्वायर आर टी। तो आप जानते हो कि ये हीट जनरेशन जो आई स्क्वायर आर टी होता है, तो होता ये है कि हम दो प्लेट्स इन दोनों को वेल्ड करना है। लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन की बात करो तो इन दो प्लेट्स को ऐसे रख लेंगे एक दूसरे के ऊपर। अगर मान लेते हैं मेटल्स की प्लेट है, इन दोनों को ऐसे रखेंगे और ऊपर और नीचे दोनों कॉपर के इलेक्ट्रोड है। मैं आपको एक बात बता दूं, मैं भले ही बोल रहा हूँ कॉपर इलेक्ट्रोड, इन इलेक्ट्रोड्स में कॉपर की जगह कभी कभी कॉपर टंगस्टन के एलॉयज को भी हम यूज करते हैं। और रीजन ये है कि हमारी इच्छा होती है कि जो इलेक्ट्रोड है ये स्ट्रेंथ तो अच्छी हो ही में, कंडक्टिविटी भी अच्छी होनी चाहिए और साथ ही इनका मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर भी ज्यादा होना चाहिए। तो इसलिए कभी कभी कॉपर की जगह कॉपर और टंगस्टन के एलॉयज भी यूज किए जाते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रोड्स हैं इनको इन दो प्लेट्स को ऐसे रख के दो इलेक्ट्रोड से इनको ऐसे स्क्वीज किया जाता है। आई एम शोइंग यू, वन इलेक्ट्रोड इज लाइक दिस, अदर इज लाइक दिस, और इन दो में से एक फिक्स होता है और एक मूविंग। और ऐसे दो इलेक्ट्रोड्स के थ्रू हम इसको जब स्क्वीज करते हैं, मतलब प्रेस करते हैं इस तरीके से, सो माय डियर एट दैट इंस्टेंट कुछ पेनिट्रेशन हो जाता है इलेक्ट्रोड्स का प्लेट्स के अंदर, तो इसको हम बोलते हैं बेसिकली माय डियर पेनिट्रेशन। सो इट इज नोन एज पेनिट्रेशन। So this is known as penetration.
सो माय डियर, दोनों ही प्लेट्स में आपको पेनिट्रेशन दिख रहा है। अब ये जब पेनिट्रेशन होता है, इस फर्स्ट इनिशियल फेज को स्क्वीज टाइम कहा जाता है। इतनी देर के लिए हम दोनों प्लेट्स को ऐसे रख करके स्क्वीज करते हैं। दिस इज माय डियर नोन एज स्क्वीज टाइम। और इस स्क्वीज टाइम के बाद अगर हम बात करें, जब स्क्वीज हो जाता है उसके बाद हम यहाँ पर एक बहुत ही हाई वैल्यू ऑफ करंट को पास करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, इट इज अ हाई करंट लो वोल्टेज प्रोसेस, और ये 10,000 एम्पियर से ज्यादा, कभी कभी 35,000 एम्पियर तक भी जाते हैं, और फ्लैश बट वेल्डिंग के अंदर तो हम 1,00,000 एम्पियर तक भी जाएंगे। सो माय डियर, सच अ वेरी हाई लार्ज वैल्यू करंट इज पास्ड, बट माय डियर एट द सेम टाइम आप जानते हो कि हीट का जो जनरेशन है वाई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जितना ज्यादा करंट है उतनी ज्यादा हीट का जनरेशन होना है, तो आप समझ ही सकते हैं। तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि हीट जनरेशन बहुत ज्यादा हो सकता है आई स्क्वायर के कारण, तो टाइम ऑफ वेल्डिंग बहुत अच्छे से कंट्रोल किया जाता है। जनरली मिली सेकेंड्स पॉइंट में होता है, फिर सेकेंड्स में, जैसे 0.1 सेकेंड, 0.01 सेकेंड, या माइक्रो सेकेंड्स, मिली सेकेंड्स। तो जो टाइम ड्यूरेशन है जिसके लिए हीट का जनरेशन होता है उसको बहुत ही कम रखा जाता है माय डियर, इसको बहुत अच्छे से कंट्रोल किया जाता है। एंड जब ऐसा होता है तो आप जानते हो यहाँ ये इलेक्ट्रोड है, ये प्लेट है, ये प्लेट है, और ये इलेक्ट्रोड है। तो यहाँ पे अगर हम चार बेसिकली सरफेस या चार रेजिस्टेंसेस की बात करें, तो पहला रेजिस्टेंस है कॉपर के कंडक्टर का रेजिस्टेंस, और कॉपर और वर्कपीस की पहली प्लेट जहां पे मिल रही होगी वहां पे एक सेकंड इंटर, जो कि जिसको मैं इंटरफेस नंबर 1 बोल रहा हूँ, ये यहाँ का रेजिस्टेंस मैं R2 बोल रहा हूँ। जहां दो स्टील की प्लेट्स आपस में मिल रही होंगी, जैसे मैं अगर इसको मार्क कर दूं तो ये मेरा R1 होगा, और ये जो सरफेस का रेजिस्टेंस है इसको मैं R2 बोल रहा हूँ। फिर इस प्लेट का रेजिस्टेंस को R3 बोल रहा हूँ, और ये जो दूसरा एक और इंटरफेस है इसका रेजिस्टेंस मैं R4 बोल रहा हूँ। ऑब्वियस सी बात है, एक बार फिर रिपीट हो जाएगा, R1, R2, R3, R4, फिर R3, R2 और R1। तो R1 is the resistance of copper electrode, R2 is the resistance of interface 1। इंटरफेस 1 किस किस के बीच में है? ये कॉपर इलेक्ट्रोड और स्टील प्लेट के बीच में है। So my dear, this is 1. Resistance of steel plate is R3 and R4 is the resistance of interface 2, और जो interface 2 है ये स्टील प्लेट और स्टील प्लेट के बीच में है। माय डियर, जैसा कि मैंने आपसे बताया कि हीट जनरेशन जो हो रहा है, क्योंकि आई स्क्वायर आर टी, तो करंट पूरे में सेम ही पास करेगा, तो इन चारों रेजिस्टेंस को इस तरीके से रखा जाता है कि जो ये R4 वाला है, ये R4 वाला रेजिस्टेंस जो कि दोनों स्टील प्लेट्स के बीच में है, ये बहुत ही ज्यादा होता है बाकी की रिस्पेक्ट में। कॉपर कंडक्टर होने के कारण उसका रेजिस्टेंस कम है, इसको लिया ही इसलिए जाता है कि अच्छा कंडक्टर है, तो यहाँ का रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। एंड माय डियर, जब कॉपर कंडक्टर और स्टील प्लेट जब मिलते हैं तो उनके बीच के इंटरफेस का भी रेजिस्टेंस कम होता है, और जो दो स्टील प्लेट्स हैं उनके बीच का जो रेजिस्टेंस होता है दैट इज जनरली हाई, बिकॉज जब कॉपर इलेक्ट्रोड पेनिट्रेट करेगा प्लेट के अंदर तो ऑब्वियस सी बात है उसमें उतना जो रेजिस्टेंस है वो नहीं आएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस हियर कम्स बिकॉज ऑफ सरफेस रफनेस। तो आप जानते हो कि क्योंकि कॉपर इलेक्ट्रोड की सरफेस फिनिश भी जनरली अच्छी ली जाती है, तो यहाँ का जो रेजिस्टेंस होगा और यहाँ का जो रेजिस्टेंस होगा इन सरफेसेस का वो कम होगा rather than this, और स्टील की कंडक्टिविटी ऑब्वियसली ज्यादा होती है। तो ये जो R4 को हमने इंडिकेट किया बेसिकली, जैसे जो स्टील प्लेट है ये दिखने में भले ही ऐसे दिखा रहे हो एक स्टील प्लेट और दूसरी को ऐसे दिखा रहे हो, बट अदरवाइज देयर आर सम रफनेसेस, and because of that the resistance at this interface R2, जिसको सॉरी R4 जो मैं बता रहा हूँ, resistance of interface 2 जिसको मैं R4 से दिखा रहा हूँ, ये जनरली बहुत ज्यादा हो जाता है। और इस R4 के ज्यादा होने के कारण जो हीट का जनरेशन होता है वो भी सबसे ज्यादा इसी स्पॉट पे होता है। इसीलिए माय डियर यहाँ से प्लेट्स पिघलना शुरू होती है, और यहाँ से जब ये प्लेट्स पिघलना शुरू होगी ये एक्सटेंड होता है अप टू इन इलेक्ट्रोड्स तक, और जो पिछली बार वेल्ड पूल सॉलिडिफाई होकर वेल्ड बीड बना करता था, इस बार ये जो प्लेट्स मेल्ट होंगी बिकॉज ऑफ दिस करंट, क्योंकि यहाँ से ऐसे करंट पास कर रहा है और यहाँ पर रेजिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से ज्यादा हीट है, तो यहाँ से पिघलना शुरू होती है और पिघलते पिघलते इलेक्ट्रोड्स तक जाती है, और जब ये सॉलिडिफाई हो जाती है तो माय डियर इसको वेल्ड नगेट का नाम दिया जाता है। तो वेल्ड नगेट रेजिस्टेंस वेल्डिंग में वही है जो वेल्ड बीड आर्क वेल्डिंग में हुआ करता था। माय डियर, वैसे तो ये जो वेल्ड नगेट है इसकी शेप साइज जो शेप है कुछ भी हो सकता है, ये स्फेरिकल हो सकता है, सिलेंड्रिकल हो सकता है और कुछ और भी हो सकता है। पर जैसा मैंने आपसे कहा कि हम जब स्टडी करते हैं तो हम कुछ एजम्पशंस को अपने साथ लेके चलते हैं, तो हमारी कैलकुलेशंस थोड़ी सी नॉमिनल रहे, आसान रहे, उसके लिए हमारा ये एजम्पशन होता है कि जनरली जो ये नगेट है वो या तो सिलेंड्रिकल होगा और या तो स्फेरिकल होगा।
और इन दो शेप्स में भी अगर मैं बात करूं माय डियर, तो हमारी जो एजम्पशन है, अगर कुछ मेंशन नहीं है तो जनरली हम सिलेंड्रिकली मान के चलते हैं, बट दिए हुए डेटा से आप डिसाइड कर पाएंगे आपको सिलेंड्रिकल लेना है या स्फेरिकल। अगर वो रेडियस या डायमीटर ही मेंशन कर रहा है तो इट मींस स्फेरिकल, अगर वो रेडियस डायमीटर और हाइट दोनों दे रहा है तो इट मींस इट इज गोइंग टू बी सिलेंड्रिकल। अदरवाइज इन एग्जामिनेशन एग्जामिनर स्पेसिफाइज दैट द nugget is cylindrical or nugget is spherical, so that is always given. So my dear, this is the case। अगर हम बात कर रहे हैं तो जैसे ये दो प्लेट्स है, सिलेंड्रिकल मैंने आपको दिखा दिया कैसे। अब स्फेरिकल में जैसे यहाँ पे आपको पता लगा प्लेट ने पिघलना शुरू किया, तो इस तरीके से ये जो वेल्ड नगेट है बढ़ता चला जाता है। और कल को अगर आप ये मान लें कि पेनिट्रेशन ना के बराबर है, तो दोनों प्लेट्स की कंप्लीट थिकनेस तक ये वेल्ड नगेट जा सकता है। ये है स्फेरिकल नगेट। और मैं आपको एक और बात यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, इसको हम फ्यूजन जोन भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ मेल्टिंग हो रही है इसलिए इसको फ्यूजन जोन भी बोला जाता है। सो माय डियर, दिस पार्ट इज आल्सो नोन एज फ्यूजन जोन। सो जैसा कि मैंने आपसे बोला, ये जो स्पॉट वेल्डिंग चल रही है, जनरली होता ये है कि ये दो प्लेट्स ऐसे ली आपने और इन दो प्लेट्स पे वेल्ड करना है। इलेक्ट्रोडाई एक फिक्स इलेक्ट्रोड था, एक मूविंग इलेक्ट्रोड, इसने इसको ऐसे प्रेस किया, थोड़ी देर के लिए प्रेस करके फिर प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया गया, इसको स्क्वीज टाइम बोलते हैं। फिर कांस्टेंट प्रेशर रखते हुए इसके अंदर से करंट पास किया जाता है, जिसको वेल्ड टाइम बोलते हैं। ये बहुत छोटी सी साइकिल होती है, क्योंकि टी अगर ज्यादा रखा तो हीट जनरेशन ज्यादा हो जाएगा और प्लेट्स तक पिघल सकती है। और माय डियर, जब 10,000 एम्पियर की करंट या फिर उससे ज्यादा की करंट जा रहे हैं और टाइम अगर ज्यादा हो गया, तो फिर प्लेट्स मेल्ट क्या वेपोराइज भी हो सकती हैं। अगर बहुत हाई टेम्परेचर रीच करता है और आप बहुत हाई करंट पे काम करते हो बहुत ज्यादा समय के लिए, तो इसलिए टाइम बहुत ही क्रिटिकल होता है। वेल्ड टाइम की एक बहुत छोटी सी साइकिल होती है, जो कि मशीन में टाइमर एडजस्ट करके हम एडजस्ट जनरली कर पाते हैं कि कितने सेकंड के लिए, कितने माइक्रो या मिली सेकंड्स के लिए हमें उस करंट को पास करना है। एंड माय डियर, दिस इज द केस आफ्टर वेल्ड टाइम। उसके बाद हम प्रेशर को थोड़ी देर मेंटेन रखते हैं, जिसको होल्ड टाइम कहा जाता है, ताकि जो ये मेल्टिंग हुई है वो मेल्टिंग होने के बाद जो बना है मोल्टन मेटल वो फिर से सॉलिडिफाई हो जाए, और सॉलिडिफिकेशन होने तक हम इसको होल्ड करते हैं। एंड माय डियर, जैसे ही हम होल्ड टाइम कंप्लीट होता है, वो सॉलिडिफिकेशन हो जाता है वेल्ड नगेट का, फिर हम इसको रिलीव कर देते हैं और ये हमारा वेल्ड कंप्लीट हो जाता है। और उसके बाद अगर हमें ऐसा ही स्पॉट कहीं और भी दोनों प्लेट्स के बीच में देना है, तो हम इस वेल्डिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं उन प्लेट्स की लोकेशन को चेंज करके। जैसे जैसे अपने एक स्पॉट दिया, उसके बाद इन प्लेट्स की लोकेशन को चेंज करके एक दूसरा स्पॉट दिया जा सकता है। तो बेसिकली ये जो साइकिल कंप्लीट मैंने आपको बताई, इसके लिए प्रेशर और करंट के इस तरीके के कर्व्स आते हैं। सबसे पहले स्क्वीज टाइम है, जब दोनों प्लेट्स को स्क्वीज किया जाता है, प्रेशर 0 से मैक्सिमम रीच करता है। उसके बाद फिर कांस्टेंट प्रेशर पर कुछ करंट पास किया जाता है, जिसको वेल्ड टाइम बोलते हैं। फिर उसके बाद प्रेशर को मेंटेन रखते हुए इसको सॉलिडिफिकेशन होने दिया जाता है, जिसको हम होल्ड टाइम बोलते हैं। और उसके बाद फिर प्रेशर धीरे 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 रिलीव कर देते हैं, और वेल्डिंग कंप्लीट होने के बाद दोनों प्लेट्स को रिलीव करके छोड़ दिया जाता है। इसको रिलीफ टाइम कहा जाता है। सो माय डियर, ये 4 टाइम है, स्क्वीज टाइम, वेल्ड टाइम, होल्ड टाइम और रिलीफ टाइम। तो ये यहाँ पर करंट पास करता है सिर्फ इस समय के लिए, बाकी थ्रू आउट इन 3 जगह पर कोई करंट पास नहीं करता, और ये समय बहुत कम होता है। और ये 4 जो है आपको दिख रही है स्टेजेस, इसमें पहले प्रेशर बढ़ा, फिर कांस्टेंट रहा और फिर कम हुआ। तो दीज आर जनरली प्रेशर एंड करंट कर्व्स ओवर दिस स्पॉट वेल्डिंग, रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग। ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर ये बहुत ज्यादा यूज होती है और बहुत ही अच्छे वेल्ड्स इससे ऑब्टेन होते हैं। साउंड क्वालिटी, इसलिए ऑटोमोबाइल सेक्टर में इसको यूज किया जाता है। डिसकंटीन्यूअस टाइप ऑफ वेल्डिंग है, क्योंकि 2 प्लेट्स ली, स्क्वीज किया, करंट पास किया, वेल्ड हुआ, सॉलिडिफाई हुआ और फिर छोड़ दिया, फिर दूसरी पोजीशन पे ले आए दूसरा स्पॉट। तो एक एक स्पॉट करके आप स्पॉट कर सकते हो, और इसलिए इसको स्पॉट वेल्डिंग भी कहा जाता है। और एक डिसकंटीन्यूअस टाइप की वेल्डिंग है। एक बात मैं आपको बता दूं कि R4 रेजिस्टेंस को इन तीनों रेजिस्टेंस, या बल्कि मैं बोलूंगा असली में तो इन तीनों के जो इक्विवेलेंट है उससे भी R4 ज्यादा होता है। R4 इज द हाईएस्ट रेजिस्टेंस, बिकॉज ज्यादा होगा तभी यहाँ पर ज्यादा हीट का जनरेशन होगा और वेल्डिंग यहाँ होगी। कहीं और रेजिस्टेंस ज्यादा हो गया तो कहीं और हीट ज्यादा होने की वजह से कहीं और से मेल्टिंग हो सकती है। तो हम चाहते हैं कि मेल्टिंग यहीं से हो, फ्यूजन जोन यहीं बने, चाहे वो सिलेंड्रिकल या स्फेरिकल कैसा भी बन सकता है।
इस वेल्डिंग के अंदर माय डियर कोई इलेक्ट्रोड हम यूज नहीं कर रहे, और जनरली इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हैं या नहीं उसके हिसाब से भी वेल्डिंग को क्लासिफाई करते हैं। तो जहां पे हम इलेक्ट्रोड को यूज नहीं करते उसको ऑटोजीनियस वेल्डिंग कहा जाता है। जहां हम इलेक्ट्रोड यूज करते हैं और इलेक्ट्रोड का मटेरियल वही होता है जो पेरेंट मेटल है, उसको हम होमोजीनियस जनरली कहते हैं। और अगर हम इलेक्ट्रोड यूज करते हैं पर उसका मटेरियल पेरेंट मेटल से अलग होता है, पेरेंट मेटल मतलब प्लेट का मटेरियल, तो उसको हेट्रोजीनियस वेल्ड कहा जाता है। सो माय डियर, इस तरीके से भी हम वेल्डिंग को क्लासिफाई कर सकते हैं, लाइक ऑटोजीनियस, होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। सो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में, स्पॉट वेल्डिंग में हमने कोई इलेक्ट्रोड को यूज नहीं किया, और क्योंकि ये एक वेल्ड जो बन रहा है वो वैसे भी मैंने आपसे पहले बताया कि दिस इज द काइंड ऑफ लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन। अब तक आपने जितने भी वेल्डिंग प्रोसेस देखे उन सब में बट जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन बन रही थी, जबकि यहां पर बन रही है माय डियर लैप जॉइंट कॉन्फ़िगरेशन। सो अभी इसके आगे हम थोड़ा सा और डिस्कशन देखते हैं कि और क्या क्या स्पॉट वेल्डिंग के बारे में हो सकता है। फिर हम प्रोजेक्शन वेल्डिंग के बारे में कुछ देखेंगे, फिर इस तरीके से एक एक करके सारी वेल्डिंग प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे, और इन बिटवीन हम कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखते रहेंगे, सो दैट एक अच्छा कॉम्बिनेशन थ्योरी और न्यूमेरिकल का चलता रहे। ओके, सो लेट अस सी फर्दर। सो गाइस, जैसा कि हमने स्पॉट वेल्डिंग के बारे में थोड़ा सा डिटेल देखा था, और मैंने आपको ये भी बताया कि जो हीट जनरेशन जनरली होता है दैट इज बेसिकली आई स्क्वायर आर टी, ये जनरली होता है। और आई आपको पता है, मैंने पहले बताया, हाई करंट लो वोल्टेज वेल्डिंग है, और टी इज द टाइम फॉर विच द करंट इज अलाउड टू पास। टी वो समय, इट मे बी इन मिली सेकेंड्स, इट मे बी इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड ऑल्सो। एंड माय डियर, एट द सेम टाइम अगर हम बात करें एक प्लेट जो है उसको मेल्ट होने के लिए, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि यहाँ पर हम जो वेल्डिंग कर रहे हैं, तो अगर मैं आपसे बोलूं हीट रिक्वायरमेंट कितना होगा तो हम पहले देख चुके हैं, हियर इट इज गोइंग टू बी mcp डेल्टा टी, पहले रूम टेम्परेचर से मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर पे पहुंचेगा, एंड देन इट इज गोइंग टू बी m into l। और ऑब्वियस सी बात है कि जितना प्लेट की थिकनेस ज्यादा होगी उतना उसका मास ज्यादा होगा, अगर वैसे बाकी सारी चीजों को हम सेम रखते हैं, और अगर ऐसा है तो हीट रिक्वायरमेंट ज्यादा होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर थिकनेस ज्यादा है तो हीट रिक्वायरमेंट जो है वो ज्यादा होगा, और हीट रिक्वायरमेंट जो फुलफिल करने वाला है वो हीट जनरेशन करने वाला है। तो अगर हीट जनरेशन और हीट रिक्वायरमेंट को दोनों को बराबर मान लो, अगर एफिशिएंसी जो होती है पढ़ते हैं तो तीन तरह की एफिशिएंसी आपने देखी थी, अगर उन सबको 100% मान के चलूं तो जनरेशन और रिक्वायरमेंट बराबर हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि थिकनेस अगर ज्यादा है तो रिक्वायरमेंट ज्यादा है, तो जनरेशन को भी ज्यादा होना पड़ेगा, और अगर जनरेशन को ज्यादा होना पड़ेगा, मैं रेजिस्टेंस और टाइम को अगर कांस्टेंट मान लूं तो आई स्क्वायर जो है, ये मैं थिकनेस टीएस लिख देता हूं, आई स्क्वायर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थिकनेस हो जाएगा। तो अगर सारी चीजें सेम देते हुए कोई ये बोल देता है आपको कि रेजिस्टेंस वेल्डिंग हम कर रहे थे एक ऐसी प्लेट की जिसकी थिकनेस 10 mm थी, और उसके लिए हमें जो करंट का रिक्वायरमेंट पड़ रहा था वो 15,000 एम्पियर्स पड़ रहा था, तो ये बताए कि अगर इस थिकनेस को हम 15 mm कर लेते हैं तो करंट का रिक्वायरमेंट जो होगा वो कितना होगा। तो ऐसे केसेस के अंदर आपको ये बोलेगा कि कीप ऑल अदर पैरामीटर्स एज सेम, तो बाकी सारे पैरामीटर्स को अगर सेम रख रहे हैं तो आई स्क्वायर आपको दिख रहा है थिकनेस के साथ कैसा रिलेशन है, तो आप लिख सकते हो दिस इज बेसिकली, अगर आप देखें यहाँ से आई स्क्वायर के हिसाब से, तो थिकनेस जो है दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई का स्क्वायर रूट, सॉरी आई स्क्वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थिकनेस है, तो आई1 का स्क्वायर बाय आई2 का स्क्वायर कैन बी रिटन एज थिकनेस 1 बाय थिकनेस 2। और जैसा कि मैंने आपसे बोला इन चार में से तीन चीजें हमें पता है तो चौथी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप जानते हैं अगर किसी भी प्लेट का मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर ज्यादा है, किसी मटेरियल का मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर ज्यादा है, तो डेल्टा टी ज्यादा होगा तो हीट रिक्वायरमेंट ज्यादा होगा। कहने का मतलब अगर मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा है तो डेल्टा टी ज्यादा होगा और हीट का रिक्वायरमेंट ज्यादा होगा, और अगर हीट रिक्वायरमेंट ज्यादा है तो जनरेशन को भी ज्यादा होना पड़ेगा। तो यहाँ से आई स्क्वायर इज गोइंग टू बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर। अब होगा ये एक समय पे या तो वो थिकनेस को वेरी कर रहा है तो प्लेट के मटेरियल सेम है, जिन दो प्लेट्स की वेल्डिंग की बात हो रही है, मींस जिन दो अलग अलग सिचुएशंस की बात हो रही है कि अगर 10 mm की प्लेट्स को जोड़ना है तो इतना करंट, 15 mm को जोड़ना है तो कितना करंट, इस तरह की चीजें जब आपसे पूछी जाएंगी तो ये बोला जाएगा दोनों का मटेरियल सेम है। कल को बोले कि नहीं मटेरियल ही अलग अलग है, थिकनेस सेम है, दो जगह जहां वेल्डिंग चल रही है यहाँ पर थिकनेस और यहाँ की थिकनेस दोनों सेम है, बट एक जगह स्टील है दूसरी जगह एल्यूमिनियम या कोई और मटेरियल जिसके मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर अलग अलग है,
तो ऐसे केस के अंदर जो रिलेशन अभी आपने थिकनेस के साथ लिखा उसको हम लिख देंगे मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर के साथ। I2 का स्क्वायर इज गोइंग टू बी मेल्टिंग पॉइंट ऑफ 1 डिवाइडेड बाय मेल्टिंग पॉइंट ऑफ 2। बट माय डियर एट द सेम टाइम कल को अगर आपको थिकनेस 1 और थिकनेस 2, मेल्टिंग पॉइंट 1 और मेल्टिंग पॉइंट 2 दे दिया जाए, आपको बोला जाए कि जब हम वेल्डिंग कर रहे थे स्पॉट वेल्डिंग, एक बार थी जो थिकनेस TH1 है वो 10 mm है, थिकनेस 2 जो है वो 20 mm है, और आपको बोला जाए मेल्टिंग पॉइंट 1 जो है वो कुछ आपको दे दिया गया लेटर से 1700 डिग्री सेल्सियस, और मेल्टिंग पॉइंट 2 आपको दे दिया गया 1400 डिग्री सेल्सियस। अगर इस तरीके से चीजें दे दी जाए आपको और फिर आपसे पूछा जाए कि पहली कंडीशन में अगर हमने 25,000 एम्पियर्स का करंट लिया था तो बताओ दूसरी कंडीशन में हमें कितना करंट लेना पड़ेगा। तो इस बार मेल्टिंग पॉइंट और थिकनेस दोनों के इफेक्ट हमें लेने हैं, तो आई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, आई स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थिकनेस भी है, आई स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मेल्टिंग पॉइंट भी है। तो दिस टाइम इफ बोथ आर गोइंग टू कम तो हमें इन दोनों का प्रोडक्ट लेना पड़ेगा, क्योंकि थिकनेस और मेल्टिंग पॉइंट दोनों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ एक एक के इफेक्ट थे, यहाँ पर दोनों के इफेक्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे I1 स्क्वायर बाय I2 स्क्वायर इज थिकनेस 1 मेल्टिंग पॉइंट 1 बाय थिकनेस 2 मेल्टिंग पॉइंट 2, और आपको दूसरा करंट का वैल्यू मिल जाएगा। और इस तरीके के क्वेश्चंस जनरली वैसे आए नहीं है अभी तक, बट ये आ सकते हैं पेपर में। अभी तक अगर आप रेजिस्टेंस वेल्डिंग पे देखोगे तो कम से कम 5 से 7 बार तो ये पूछा कि हीट का जनरेशन कितना होगा, जिसमें I, R और T आपको दे दिए जाते हैं, तो बहुत आसान हो जाता है ऐसे क्वेश्चंस करना। तो इस तरह के क्वेश्चन हम नहीं करेंगे क्योंकि तो आप फॉर्मूला बेस्ड है, I स्क्वायर RT से कभी भी कर सकते हो। हम कुछ ऐसी चीजें देखेंगे जो डेफिनेटली जो एग्जाम में तो आएंगी ही, और ऑब्वियसली इंटरव्यूज के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और डेफिनेटली वो सीखने के लिए भी, मतलब उनका काफी कुछ सीखेंगे भी। अब I स्क्वायर RT का फॉर्मूला लगाना, आई फील यू ऑल नो इन दैट, आई डोंट थिंक यू नीड एनी हेल्प इन दैट। तो सच क्वेश्चंस यू कैन गो विद very easily without any help. So we are not going to waste our time in such kind of questions. We are going to see some good ones, okay, for which you need my help or which are going to help you in examinations. तो इस तरह की चीजें आ सकती हैं। So this is basic detail regarding spot welding। एक दो छोटी सी बातें और हम डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद हम अगली वेल्डिंग की तरफ और न्यूमेरिकल्स की तरफ बढ़ रहे हैं, ओके। सो गाइस, जैसा मैंने आपसे बताया था, अभी जो टाइम इंटरवल्स है इसमें जो रिलीफ टाइम है वो बेसिकली दो पर्पस से दिया जाता है। एक तो रिलीफ टाइम में हम जनरली डेफिनेटली, जैसा मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि स्पोर्ट वेल्डिंग है, एक स्पोर्ट जाने के बाद दूसरा स्पोर्ट हमें लाना होगा, तो इसको स्पोर्ट वेल्डिंग जनरली बोलते हैं। और जैसे मैंने आपसे बोला कि सारे कंपोनेंट्स के अंदर अगर करंट पास करता है तो सारी वायरिंग हाउसेस जो भी है उन सब में हीट का जनरेशन होता है, और अगर हम वेल्डिंग को बहुत ज्यादा समय तक कंटिन्यूअस करेंगे तो कोई भी कंपोनेंट अगर पिघल जाता है तो सर्किट इनकम्प्लीट होने की वजह से वेल्डिंग इन बिटवीन रुक सकती है, जो हम बिल्कुल नहीं चाहते। और अगर हम ऐसा नहीं चाहते तो जनरली जब वेल्डिंग होती भी है तो कंटिन्यूएशन में हम जनरली नहीं करते, बीच बीच में हमें वेल्डिंग वैसे भी रोकनी होती है, क्योंकि अदरवाइज देयर आर चांसेस कि अगर कोई भी कंपोनेंट बर्न आउट हो गया एक्सेसिव हीट की वजह से तो ऑब्वियसली पूरा सेटअप खराब हो सकता है। तो ऐसा नहीं हो इसके लिए जनरली एक समय डिफाइन होता है जितने समय तक आप कंटिन्यूअस वेल्डिंग कर सकते हो, उसके लिए जनरली आपको आर्क ऑफ करनी पड़ती है, और यहाँ पर अगर हम बोले तो स्विच ऑफ करना पड़ता है, और वो समय ड्यूटी साइकिल्स की टर्म में डिफाइन है, जिसको हम अभी आगे डिस्कस करने भी वाले हैं। तो अभी के लिए अगर हम बात करें तो क्या मॉडिफिकेशन सजेस्ट की गई कि आपको पता है कि जो हाईएस्ट करंट था वो दो प्लेट्स के इंटरफेस के, जो हाईएस्ट रेजिस्टेंस था वो दो प्लेट्स के इंटरफेस के बीच में था, और उसी रीजन से वहां पर हाई हीट का जनरेशन हो रहा था, और उसी रीजन से वहां से वेल्डिंग शुरू हो रही थी। तो हम नहीं चाहते कि उस सरफेस की रफनेस खराब हो या खत्म हो, तो इसलिए जनरली क्या कहा गया कि जो आप स्क्वीज कर रहे हो शुरू में स्क्वीज कम करो, और कम स्क्वीज करने के बाद जब आप वेल्डिंग टाइम, जैसे ये शुरू में स्क्वीज टाइम था, उसके बाद जब आप वेल्ड टाइम दो तो वेल्डिंग परफॉर्म हो जाए थोड़े प्रेशर पर ही, ताकि रफनेस खराब नहीं हो। उसके बाद फिर आप प्रेशर को बढ़ाएं, और जब होल्ड टाइम रखें उस समय पर एक या दो करंट की साइकिल्स को पास कर दे, या बहुत थोड़ा सा करंट पास कर दे, या बहुत थोड़े समय के लिए करंट को पास कर दे, ताकि अगर कोई थर्मल स्ट्रेसेस वेल्ड के अंदर, वेल्ड नगेट के अंदर आई हो तो वो रिलीव हो जाए। और उसके बाद एज यूजुअल रिलीफ जोन में या रिलीफ टाइम में हम जाएंगे, और उसके बाद दोनों प्लेट्स की पोजीशन को चेंज कर दिया जाएगा दूसरा स्पोर्ट वेल्ड बनाने के लिए, या फिर मैं बोलूंगा कि अगर वेल्ड हो जाएगा तो हम उसको हटा लेंगे, और डेफिनेटली बीच बीच में वेल्डिंग को स्टॉप करना जरूरी रहता है, एंड दैट
वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन इन टर्म्स ऑफ ड्यूटी साइकिल, इसके बारे में भी हम देखेंगे कि ड्यूटी साइकिल क्या होता है। और ये बेसिकली दो मॉडिफिकेशन सजेस्ट की गई थी। पहला ये कि वेल्ड टाइम से पहले जो स्क्वीज किया जा रहा है उसको बहुत ज्यादा नहीं किया जाए, और दूसरा सजेशन या मॉडिफिकेशन ये था कि होल टाइम के दौरान एक या दो करंट साइकिल्स दे दे जिससे कि थर्मल स्ट्रेसेस को रिलीव किया जा सके। So those are the wonderful points related to spot welding, resistance spot welding. The first type of resistance welding is now completed. Now we are going to see question and then we are going to see the projection welding. So welding theory plus numerical combination we are going to see. Let us see one question on this. तो जो भी हमने स्पॉट वेल्डिंग देखा है उस पर एक न्यूमेरिकल अभी हम करने जा रहे हैं। उसके बाद फिर हम अगली टाइप ऑफ रेजिस्टेंस वेल्डिंग पे आएंगे जो कि प्रोजेक्शन वेल्डिंग है। तो इस स्पॉट वेल्ड इज परफॉर्म्ड, जिसके लिए करंट आप देख रहे हो, करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, इट इज 35,000 एम्पियर्स। जैसा मैंने बोला ये हाई करंट और लो वोल्टेज प्रोसेसेस होते हैं, तो 35,000 एम्पियर, और टाइम जो है जैसा मैंने बोला फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स या मिली सेकंड्स में होता है। If effective resistance at the joint is 120 micro ohms and nugget can be considered as cylindrical with diameter of 6 mm and height of 2.5 mm, if heat required for melting the steel is 10 joule per mm cube, find out heat loss to the surroundings. So my dear, अगर इस तरह के क्वेश्चन हमें करने हैं तो हम जानते हैं कि बहुत ही सिंपल टाइप है रेजिस्टेंस वेल्डिंग की, बहुत अच्छी अच्छी टाइप्स अभी आनी है, और इससे भी सिंपल जो है जिसमें सिर्फ एच जी आई स्क्वायर आर टी होता है वो मैं आपको करा नहीं रहा, वो आप खुद से कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस। तो ये फर्स्ट एक सेकंड स्टेप वाले क्वेश्चंस हैं, और इसके बाद और अच्छे क्वेश्चंस पे मैं आऊंगा इसके बाद। तो एच जी हीट जनरेशन की बात करें तो इट इज आई स्क्वायर आर टी, और आपको पता है आई स्क्वायर इज 35,000 का स्क्वायर। रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो 120 माइक्रोन्स मतलब 10⁻⁻6 ohms, और टाइम जो है वो 0.01 सेकंड है। और जब हम इसको सोल्व करेंगे तो कुछ 1470 जूल्स के आसपास हीट का जनरेशन हो रहा है। अब माय डियर अगर हम आते हैं हीट रिक्वायरमेंट की तरफ, तो आपको बोला है कि 10 जूल पर एमएम क्यूब है, तो अगर हम वॉल्यूम ऑफ द नगेट निकाल लें और वॉल्यूम को इस 10 जूल से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें हीट रिक्वायरमेंट इन जूल्स मिल जाएगा, क्योंकि आपको बोल रहा है कि मेल्ट करने के लिए इतनी हीट पर एमएम क्यूब चाहिए। तो आपको वेल्ड नगेट ही तो वो है जिसको आपको मेल्ट करना है। जैसे अगर ये एक प्लेट है और ये दूसरी प्लेट है, तो जो आपको मेल्ट करना है वो सिलिंड्रिकल वेल्ड नगेट जो आपको दिया हुआ है, यही तो वो प्लेट्स का मटेरियल है जो आपको मेल्ट करना है। सो माय डियर अगर इसकी वॉल्यूम मैं निकालूं तो आपको पता है वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, इट इज π/4 d²h। तो हो जाएगा π/4, डायामीटर जो आपको दिया वो 6 mm दिया है, 6 × 10⁻³ का स्क्वायर इनटू हाइट h इज 2.5 × 10⁻³ क्योंकि mm में इसको मैंने मीटर में कन्वर्ट कर दिया, पर क्योंकि mm क्यूब में तो आपको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं, 10⁻³ आप हटा भी सकते हो। तो इट इज गोइंग टू बी 6 का स्क्वायर इनटू 2.5। और ये जो वॉल्यूम ऑफ द नगेट आ रहा है, अगर आप इस हीट रिक्वायर्ड को 10 जूल पर mm क्यूब को मल्टीप्लाई कर दें वॉल्यूम ऑफ नगेट से, तो आपको हीट का रिक्वायरमेंट मिल जाएगा। और अगर हम इस वॉल्यूम ऑफ नगेट की बात कर रहे हैं तो ये जो वॉल्यूम ऑफ नगेट आ रहा है वो आएगा कुछ 70.65 mm क्यूब, and my dear after multiplying it you will be having 706.5 joules। अब my dear इतना हीट का जनरेशन हो रहा है और इतनी हीट चाहिए है, तो ऑब्वियस सी बात है अगर इन दो इसमें से इसको मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो वो हीट आ जाएगी जो लॉस टू द सराउंडिंग है। तो जो हीट लॉस टू द सराउंडिंग है होगा हीट जनरेशन माइनस हीट रिक्वायरमेंट। It is going to be 1470 minus 706.5 and you will be having 763.5 joules. This is the heat loss to the surrounding. So my dear, this was a question, and now let us see another type of resistance welding. The name is projection welding. देखते हैं।